हेलो, माय नेम इज़ व्योम और आज की इस वीडियो में मैं हूँ। तो मैं आपको ये बताने वाला हूँ, आपको जैसे थंबनेल देखकर पता चल चुका होगा कि आज की वीडियो में हमें ऐसी मिली थी पेंसिल, एक तरह से अनबॉक्सिंग और फीचर्स बता रहे हैं हम इस वीडियो में, तो आप इसे अनबॉक्सिंग वीडियो भी कह सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं जापान की बहुत अच्छी पेंसिल, फर्स्ट क्लास पेंसिल यूनिशालाकू की। तो ये रही हमारे पास, जिसके 3 कलर हैं, 2 ब्लैक हैं हमारे पास और एक पर्पल है और एक ब्लू है, जो मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ और बताने वाला हूँ 2 पेंसिल की, जिसका नाम है 0.5 और 0.7। देखिए 0.7 और ये रही 0.5। तो एक बात मैं आपको और बताना चाहूँगा इस वीडियो में कि हमारे साथ आज की इस वीडियो में तनिष जैन होने वाले हैं, जो कि 2 पेंसिल्स दिखाएंगे, ब्लू और पर्पल, और वो दोनों ही 0.7 की है। तो पहले मैं करके दिखाऊंगा, फिर वो आके दिखाएंगे। तो ये देखिए, ये रही हमारी पेंसिल। तो तनिष जैन मेरे अभी साथ में ही बैठे हैं, लेकिन अभी उनको आने को मैं मना करूँगा कि अभी ना आए, मैं जब बुलाऊँ वो तभी आए। तो ये देखिए कि ये देखिए, अब आपको लग रहा होगा कि मैं पीछे से कर रहा हूँ, जी नहीं, इसमें जो है वो यहाँ से होता है, यहाँ से दबाइए। देखिए देखिए लेड धीरे धीरे बढ़ती जाएगी। इसको 2 तरीके से बोला जाता है, पेन पेंसिल और लेड पेंसिल, लेकिन हमारे यहाँ तो लेड पेंसिल बोलते हैं। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपके वहाँ कैसे बोलते हैं। तो बहुत अच्छी पेंसिल है, और ये मैंने जो अभी आपको दिखाई है करके, वो है 0.7 और ये जो है वो 0.5 है। ये देखिए इसमें मैं ठीक से कर लूँ ना, ताकि वो बाहर आए। 1 मिनट रुके, बाहर आ ही रही होगी वो, यार मत खास, क्योंकि देखिए कि जो ये है, क्योंकि जो 0.5 की पेंसिल्स होती है ना, और जो 0.7 की होती है, गला खराब हो गया है, गले पे कुछ हो रहा है, कह रहा है कि हमें कुछ नहीं हुआ। देखिए ये बाहर आने का नाम नहीं ले रही है। शेक नुमांडा शेक करिए। शेक करने पे आवाज़ आ रही है कैसे ऐसे? इसमें भी आ रही है, इसमें भी आ रही है, यार नहीं आनी बंद हो गई। हाँ, अब आ चुकी है इसके अंदर, और अब आएगी बाहर। वो आ नहीं रही थी, तो क्या करें, अब आ रही होगी, बस आई रही होगी। 2 मिनट रुक जाइए। देखिए अभी आ नहीं रही है, हम इसकी प्रॉब्लम चेक करके आपको फ़ौरन बताते हैं। तो 2 मिनट का वक्त दीजिए, फिर मैं आपसे मिलता हूँ। देखिए मैं जो आपको अब बताने वाला हूँ, वो मैं आपको बताने वाला था कि बात ये है कि अब हमें पता चला है कि उसमें लेड ही नहीं थी। हमारे पास 0.5 की लेड गुम गई है। तो इस बात के लिए मैं सॉरी मांगना चाहता हूँ, लेकिन आप सोच सकते हैं कि दोनों ये चलेंगी। तो जो ये है जिसमें से निकली हुई है वो है 0.7 की, और जिसमें से नहीं है वो है 0.5 की। तो अब आ रहे हैं 0.7 की पेंसिल्स दिखाने के लिए, जिसमें जिनका नाम तनिष जैन है और वो पद्म भूषण एंड पद्मश्री अवॉर्डेड हैं। मजाक कर रहा था, मैं हैंग नहीं हुआ हूँ। हाँ, बहुत हंसी मजाक वाला इंटरव्यू हो गया। मैं हूँ अनबॉक्सर, टेक बर्नर की वीडियोस देख कर आ चुका है। तो यो व्हाट्स अप गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? तो ऐसे ही करता है कुछ, और टेक्नो व्यूअर से कुछ ऐसे ही करता है, क्योंकि मैं दोनों को देखता हूँ।
तो अब आ रहे हैं पद्मश्री एंड पद्म भूषण अवॉर्डी श्री तनिष जैन जी। तो तनिष जैन अभी पेंसिल में लेड सेट कर रहे हैं। देखिए वो ब्लू कलर का जो इधर ढक्कन है वो अभी निकला हुआ है। तनिष जैन, अरे यार तनिष जैन, ये है तनिष जैन, पद्मश्री एंड पद्म भूषण अवॉर्डी। तो ये ऐसी है कुछ। तो अभी आपको ये दोनों उसके इंटरव्यू करके दिखाएंगे। तो तनिष जैन इंटरव्यू करके दिखाइए, करिए इसका इंटरव्यू। सॉरी वो हमारा कैमरा थोड़ा बेकार हो गया है। फ़ोन से हम रिकॉर्ड कर रहे हैं तो हमारे पास कैमरा नहीं है, और ना ही हमारे पास कैमरा होल्डर है, ना फ़ोन होल्डर है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दिखाइए भाई, मैं भी दिखाइए। तो ये देखिए, आइए तनिष जैन जी, और ये है तनिष जैन की मम्मी। चलिए तो करिए इसका इंटरव्यू। ये हाय दोस्तों, मैं हूँ तनिष जैन, पद्मश्री एंड पद्म भूषण अवॉर्डी। नहीं, असली नाम बात मेरा तो ये करिए है। उनसे। जी हाँ, हाँ, बात नहीं मेरा कर रहे हैं। असली नाम ये नहीं है। मेरा असली नाम है उज्ज्वल चौरसिया। अरे ये टेक्नो गेमर्स को देख देख के बोल रहे हैं। मैं बहुत बड़ा फैन हूँ टेक्नो गेमर, टेक्निकल गुरुजी मैं भी। और टेक बर्नर का। ये जो टांग है ना, ये मेरी शक्ल नहीं दिख रही है। अरे ये इनको कॉमेडी करने की बहुत आदत है, कॉमेडी में ही पागल। और मैं तो इतना बड़ा फैन हूँ कि मैंने बकवास ड्राइंग बनाई है। ये देखिए, इनकी अपनी ड्राइंग लाने की बड़ी बेकार आदत है। थैंक यू।